वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आयशा है और ये मेरा थर्ड टाइपिंग टेस्ट है बोर्ड। तीसरा टेस्ट है। बेटा, एक क्वेश्चन आपसे पूछना है। आप हमें ये बता दें कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस को कब लॉन्च किया गया? माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 1990 में लगा। यस जी, 1990। शाबाश, ठीक है बेटा, टाइप करना शुरू करें। यस बेटा, स्कोर है 43। यस जी, 43 बेटा आपका स्कोर है। 40 से ऊपर 50 से कम, तो इस हिसाब से आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। ठीक है जी, शाबाश, वेरी गुड।